तो जी मेरे प्यारे दोस्तों, मैं फिर हाजिर हूँ आप सभी के लिए एक न्यू वीडियो लेकर। तो आप लोग कैसे हैं? प्यारा से कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अभी सुबह का टाइम है, तो आप सभी को हमारा प्यारा भरा गुड मॉर्निंग मेरे तरफ से, मेरे पूरे परिवार की तरफ से। दोस्तों अभी समय हो रहा है, आप सभी को बता देते हैं, अभी समय हो रहा है 7:26 हो रहा है। हल्का हल्का धूप भी निकल गया है, क्योंकि 7 बजे ही धूप मतलब एकदम से निकल जा रहे हैं, और 8-9 बजते बजते ना एकदम से धूप कर दे रहे हैं, मतलब कि छत पे रहने लायक ही नहीं है, इतना धूप कर दे रहे हैं। तो अभी हम नीचे से कोई भी सामान ऊपर नहीं ले आए हैं जो हमें ज़रूरत पड़ता है भोजन बनाने के लिए। अभी सामान ही लाने में हमको कम से कम 10 मिनट लग जाएगा। सारा सामान, पानी वगैरह, बर्तन वगैरह सब ले आते हैं, फिर उसके बाद सब नीचे ले जाते हैं। लेकिन आप सभी को एक चीज़ दिखाना है हमको, इसीलिए हम सोचे कि पहले दिखा लेते हैं, उसके बाद वो सब लाएंगे, तब मतलब कि भोजन बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। और एक चीज आप सभी को और बताना है और भी दिखाना है, तो वीडियो में आप लोग बने रहिए। लेकिन उससे पहले आप सभी को दिखा देते हैं, ठीक है, जो कि आप लोगों के ही मन पसंद का होगा, क्योंकि आप लोग कई बार हमसे कह चुके हैं। और हम भी हमने सोचा कि इस बार हमारा जो पेमेंट आया है तो हम ले लेते हैं ना, तो पेमेंट भी खत्म हो जाएगा और सामान भी हम नहीं ले पाएंगे। तो चलिए दिखाते हैं आप सभी को, ठीक है। चलिए अब आप सभी को हम दिखाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए क्या है, जो आप लोग हमेशा हमसे बोलते थे ना कि गौरी एक छोटी सी कढ़ाई ले आओ, बड़ी वाली कढ़ाई में मत बनाया करो, कभी ज़्यादा बनाना होगा तब बनाया करो। तो देखिए हम छोटी सी कढ़ाई लेकर आए हैं खरीद कर मार्केट से। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि कैसा है कैसा नहीं है। बिना काढ़ा का ले आए हैं। काढ़ा वाली होती है ना, तो नहीं देखते हैं कि काढ़ा के मतलब कि अगल बगल सब मतलब काला काला हो जाता है, वैसे हम लोगों के में नहीं होता है, क्योंकि हमारे गांव में बर्तन बहुत ज़्यादा घिस घिस के सब लोग मांजते हैं, इसीलिए नहीं पड़ता है। लेकिन बहुत लोगों के घरों में काढ़े पे जो होता है ना एकदम काला काला हो जाता है, अच्छा नहीं लगता है देखने में, लेकिन अपनी अपनी पसंद होती है। और हम बिना काढ़ा का ले आए हैं। अब इसको मतलब कि जब भी चूल्हे पे रखेंगे तो उतारने वगैरह में थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अगर मोटा सा कपड़ा लगा रहेगा ना तो ऐसे करके उठा लेंगे हम। तो यहाँ पर देख सकते हैं एकदम न्यू कढ़ाई है, और ना ही छोटा है ना ही बड़ा है। और मम्मी इससे भी ज़्यादा छोटा ले रही थी, यानी कि ये जो देख रहे हैं ना इतना ही डबल ले रही थी। तो हमने बोला कि जब भी हम सूखी सब्जी बनाएंगे तब तो ठीक है, लेकिन पानी वाली सब्जी बनाएंगे तो बाहर फेंकने लगेगा, इतना डबल रहेगा तो सही रहेगा। तो मम्मी बोली ठीक है, तुम्हें जो पसंद है वही ले लो, तो हम यही ले लिए। और इसके बाद हम 2 चीज़ और खरीदे हैं, वो आप सभी को दिखाते हैं। ये देखिए वो कद्दूकस करने वाला है, क्योंकि हमारे पास नहीं था ना, तो हम अगल बगल का सबका मांगते थे। जब भी हमको गाजर या मूली जो भी कुछ मतलब होता था तो बगल का मांग के ले आते थे। तो अब हमारे पास भी हो गया, इसमें सब चीज़ का है। यहाँ पर देख सकते हैं छोटा बड़ा सब है कद्दूकस करने वाला, और ऊपर से 2 तरह का चिप्स कट करने वाला दिया है। एक ये वाला है और एक ये वाला है, और ये वाला नहीं पता है कि क्या है, हमको नहीं पता है, सच्ची बता रहे हैं। तो ये वाला हम पूछबो नहीं किए क्या है, लेकिन ये मतलब इन सबको हम पहचानते कि ये किस काम में आने वाले हैं। तो ये लिए, उसके बाद एक चीज़ और लिए हैं, ये देखिए एकदम हम जब भी पूड़ी उड़ी तलते हैं ना, तो हमारे पास सिर्फ पलटा है, इतना डबल से उसी से तलते हैं। अब हम इससे तलेंगे ऐसे करके। हम सोचे हमारा यूट्यूब का पेमेंट आया है, ले लेते हैं ना, तो वरना ख़त्म भी हो जाएगा और ले भी नहीं पाएंगे। इसीलिए यूट्यूब का पेमेंट जितना है उतना निकालें, उसके बाद इन सारा सामान खरीदे। उसके बाद दवा वगैरह भी अपने आप मतलब दवा भी लिए और ये सब भी ले लिए। वैसे तो और भी बर्तन रखने वाला एक चीज़ भूल गए, टप लेना था हमको। टप की क्या बोलते हैं, बर्तन रखने वाला, वो हमारे पास नहीं है, तो हम नहीं ले पाए। तो हम सोचे कि चलो कोई बात नहीं, अब अगली बार ले लेंगे। इस बार नहीं लिए तो अगली बार ले लेंगे हम। तो आप लोग बताइएगा कि तीनों अच्छा है कि नहीं, एकदम घर के काम के लिए एकदम सही है। और कढ़ाई तो आप सभी के पसंद का ही होगा, हमें पता है, आप लोग भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। और आप लोग देख सकते हैं इसका रेट कितना है, बहुत ही महंगा दिया है। और मतलब कि गारंटी भी लिया है कि अगर फटे उटेगा या भले काला पड़ेगा तो वो वापस ले लेंगे। और वहीं से ये भी दोनों ले आए हैं, मतलब उसी बर्तन वाली दुकान से ये भी ले आए हैं और ये दोनों भी लिए हैं। बस यही लिए हैं बर्तन में, और कुछ भी नहीं लिए हैं। अब अगली बार जो भी लेंगे तो आप सभी को दिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए आप चलते हैं भोजन बनाने के लिए। लेकिन उससे पहले हम बनाएंगे, मम्मी को बहुत ही कर रहा जुकाम खांसी और एक कफ जमा है उनको, और गले में प्रॉब्लम है, मतलब दर्द हो रहा है। जुकाम से हो जाता है ना गले में दर्द, तो उसी का इलाज करने के लिए हम जा रहे हैं चाय बनाने।
सहजन की पत्ती का चाय बनाने। तो आप सभी को दिखाएंगे और उसका पौधा भी दिखा देंगे, बाद में वीडियो के लास्ट में आप सभी को दिखाएंगे। भी फिलहाल में हम जा रहे हैं भोजन बनाने, तो उसके पौधे का वीडियो हम शूट नहीं किए हैं, तो बाद में जाएंगे भोजन बनाकर करके खाकर पीकर तब जाएंगे, तो बना के आप सभी को दिखा देंगे। तो बने रहिए अपनी छोटी बहन की वीडियो में। और चल रहे हैं, पहले ना इसका जो स्टिकर है ना उसको हटा देते हैं और इसको अच्छे से मिट्टी लगाकर अच्छे से धो देते हैं, मांज देते हैं ताकि ये एकदम साफ हो जाए। उसके बाद इसमें आज हम बनाएंगे बंद गोभी की सब्जी और साथ में चावल। तो बने रहिए अपनी छोटी बहन के वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर बर्तनों में मिट्टी का लेप लगाने के बाद आइए सर्दी जुकाम का इलाज करते हैं। और ये एकदम अच्छा, इतना आयुर्वेदिक दवा है, घरेलू दवा है कि पूछिए मत। ये गांव में बहुत ही आसानी से मिलता है। ये है सहजन की पत्ती, जो कि आप लोग ध्यान से यहाँ पर देख सकते हैं। सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और जब भी आप इसका काढ़ा बना ले के पी लेंगे ना, तो सर्दी जुकाम तो एकदम से ही गायब हो जाएगा। 2-3 बार यूज करेंगे और उसके बाद खत्म हो जाएगा। जिस भी व्यक्ति को सर्दी जुकाम हुआ है, तो इसको कैसे बनाना है वो आप सभी को हम बताते हैं। तो मम्मी लेकर आई है, इसको धोई है, लेकिन फिर भी हम इसको अभी साफ करेंगे क्योंकि इसकी पत्ती पे ना धूल मिट्टी जमा हुआ है, उन्होंने अच्छे से साफ नहीं किया है। इसको दोबारा से 2-3 पानी से हम साफ कर लेंगे और एकदम अच्छे से साफ करिएगा। यहाँ पर इसका पत्ती हम निकाल लेते हैं। इसका पत्ती निकालने के बाद इसे अच्छे से पानी से हम धो लेंगे। और इसे कैसे पकाना है, कैसे जिस भी व्यक्ति को सर्दी जुकाम हुआ है उसे कैसे देना है, वो आप सभी को हम बताएंगे। तो सबसे पहले इसे अच्छे से हम पानी से धो लेते हैं। उसके बाद चलते हैं चूल्हे में, आग को जलाते हैं। यहाँ पर आ चुके हैं चूल्हे के पास और चूल्हे में हमने आग को जला लिया। यहाँ पर अपना चढ़ा दिया है बर्तन, और जिसमें हमें पकाना है सहजन की पत्ती को। तो यहाँ पर इसको चढ़ाने के बाद इसमें देखिए हम 200 ग्राम पानी डाल रहे हैं, क्योंकि हमें एक व्यक्ति के लिए बनाना है सिर्फ। तो यहाँ पर 200 ग्राम पानी डालने के बाद यहाँ पर 1 मुट्ठी हम सहजन की पत्ती को डाल देंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, एक व्यक्ति के लिए हम बना रहे हैं, तो यहाँ पर 1 मुट्ठी हमने डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से पानी में मिक्स कर लेंगे। करने के बाद जब पानी खौलने लगेगा तो इसमें हम गुड़ डालेंगे, और चीनी नहीं डालना है, सिर्फ गुड़ डालना है। और आप सभी को बता दूं, 200 ग्राम हमने पानी डाला है, तो सिर्फ 100 ग्राम के करीब, पानी के ही करीब अब इसमें गुड़ डालिएगा, क्योंकि इसे हमें पकाते पकाते 200 ग्राम पानी है तो 100 ग्राम करना है। लोग इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। और इसे हमें ढक के ही पकाना है, और बीच बीच में 2 से 3 बार आप चलाते रहिएगा जब तक ये पानी आधा ना हो जाए तब तक। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक रहा है। और एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि इसे मीडियम आंच पे पकाना है, तेजी आंच पे मत पकाइएगा ना, तो बहुत ही जल्दी इसका पानी खत्म हो जाएगा। इसीलिए आप मीडियम आंच पे पकाइएगा, थोड़ा सा इसको टाइम लगता है पकने में, ठीक है ना। तो जब तक हमारा काढ़ा पकेगा ना, तब तक यहाँ पर अपनी सब्जी भी काट लेंगे। और हसुआ मिल ही नहीं रहा है, पता नहीं कहाँ रखा गया। हम नहीं रखे हैं, हमारा भाई रखा है, क्योंकि वही पतंग वगैरह उड़ाता है ना, तो काटने के लिए लेता है, पता नहीं कहाँ रख देता है। तो हसुआ तो मिल ही नहीं रहा है, तो आप चाकू का ही इस्तेमाल करेंगे, जिसको लोग छुरी भी बोलते हैं। और सब्जियां जो काटने वाला चाकू होता है ना, वो बड़े साइज का होता है, तो छोटा से टमाटर वगैरह धनिया वगैरह काटने वाला होता है। इससे जल्दी तो कटेगा नहीं, लेकिन धीरे धीरे काटेंगे, बचा कर काटेंगे ना, तो अगली बार जैसे हाथ काटे थे वैसा फिर उंगली हमारी कट जाएगी, तो दिक्कत हो जाएगा। 2-3 दिन हमको ना अच्छे से हम काम नहीं कर पाएंगे। बर्तन धोने में ही सिर्फ प्रॉब्लम होगी हमको।
सारी सब्जियां काटने के बाद उसे ले गए हैं धोने के लिए, लेकिन अभी धोए नहीं क्योंकि यहाँ पर जो हमारा काढ़ा है वो बन के तैयार हो चुका है। तो इसे नीचे उतार देते हैं और चूल्हे पे चढ़ा देते हैं डगचक। चावल हमने डाल दिया है। अब हम चलते हैं अपनी सारी सब्जियों को धो लेते हैं। जो हमने काटा है बंद गोभी, आलू, टमाटर सबको अच्छे से साफ कर लेते हैं। सारी सब्जियां धोने के बाद आ चुके हैं चूल्हे के पास और यहाँ पर पुनीत को आप दे देते हैं काढ़ा। यहाँ पर देख सकते हैं कितना कम हो चुका है इसको पकाते पकाते, और देख सकते हैं कलर कैसा है इसका। कलर गुड़ डालने के वजह से इसका कलर ऐसा है ना, तो अगर इसी तरीके से पकाते तो हरा रहता। बाकी इसमें कुछ भी नहीं डाला जाता, सिर्फ सहजन की पत्ती, पानी, गुड़ रहता, चीनी का इस्तेमाल नहीं होता है। तो पुनीत को दे देते हैं, वो पी लेता है। पीने के बाद वो जाएगा स्कूल और मम्मी के लिए फिर दोबारा से हम पकाएंगे। के लिए ना दोबारा से पकाएंगे क्योंकि जब तक वो नहाएंगे नहीं, ब्रश नहीं करेंगे, तब तक इसको पिएंगे नहीं। और ज़्यादा प्रॉब्लम उन्हीं को हुआ है, उसके बाद पुनीत को भी हो गया है, हमें तो नहीं हुआ है, हम बचे हुए हैं। और हम भी मतलब नॉर्मल भी इंसान पी सकता है, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, नॉर्मल भी इंसान पी सकता है इसको। एकदम पूरा परिवार चाय के तरह से पी सकता है। तो अभी मम्मी के लिए दोबारा से पकाएंगे अब, लेकिन अब भोजन वगैरह जब बन जाएगा तो रख देंगे, उसी पे धीरे धीरे पकेगा क्योंकि पकने में भी टाइम लगता है ना इसको पकाने में। तो अभी चल रहे हैं टमाटर वगैरह, धनिया वगैरह सब धो देते हैं, उसके बाद सब काट देते हैं क्योंकि चावल भी इधर पक रहा है, आप सभी को दिखा रहे हैं हम। सारी चीज़ों को काटने के बाद यहाँ पर चावल भी हमारा बन चुका है, तो चावल का डगचा नीचे उतार देते हैं और यहाँ पर चढ़ा देते हैं चूल्हे पे अपनी न्यू वाली कढ़ाई, या जिसे में पहली बार हम सब्जी बनाएंगे। और हम सोचे कि कुछ और ही बनाएंगे, लेकिन हमने सोचा कि नहीं, आज बंद गोभी की सब्जी ही बनाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले चलिए अब शुरू करते हैं सब्जी बनाना, और कैसे बनाते हैं वो आप लोग देखिएगा, ठीक है ना।
हमारी सब्जी छत पे बन रही है और हम आ गए हैं नीचे, क्योंकि अब स्वेटर निकालेंगे और दुपट्टा लेंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा धूप हो गया है, गर्मी हो रही है और मम्मी को खांसी जुकाम सब हुआ है। तो सब्जी तुरंत ही हो जाएगा ना, तो उसके बाद सहजन की पत्ती का हम चाय बनाएंगे और उनको देंगे। हम सोचे कि एक ही बार बना देते हैं, तो हमने सोचा कि पता नहीं अभी कब ले आएंगे, अभी भी नहीं नहाई धोई हैं, तो नहाएंगी धोएंगी तो टाइम लगेगा, तो इसीलिए तुरंत ही बनाएंगे, तुरंत ही दे देंगे उनको। तो अभी स्वेटर वेस्टर निकाल लेते हैं, दुपट्टा ले लेते हैं, उसके बाद चलते हैं छत पे, ठीक है। तो स्वेटर नीचे निकालने के बाद हमने दुपट्टा ले लिया और यहाँ पर आ चुके हैं। सहजन की पत्ती को भी साफ हमने साथ में कर लिया, क्योंकि आप मम्मी के लिए भी बनाना है, क्योंकि मम्मी गई है नहाने के लिए, थोड़ी देर में नहाकर वो आ जाएंगी तो भोजन करेंगे, उसके बाद काढ़ा तैयार रहेगा, तो वो आधा 1 घंटे के बाद हम उनको देंगे पीने के लिए। तो यहाँ पर सहजन की पत्ती हमने ना दिया, जिस बर्तन में हमने पहले पकाया था उसी में, उसके बाद पानी, तो जब पानी खोलने लगेगा तो उसके बाद ना गुड़ कहीं डाला जाएगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारी सब्जी बन गई है कि नहीं बन गई है। तो यहाँ पर हमारी बंद गोभी आलू टमाटर की सब्जी जो है कि बनके तैयार हो चुका है। यहाँ पर हम लोग भोजन ले लिए हैं, अब जा रहे हैं भोजन करने। और भोजन करने के बाद उसके बाद जो चाय बना रहे हैं सहजन की पत्ती का, वो हम लोग पियेंगे। यहाँ पर मम्मी हैं जो कि अभी खा रही हैं। इनका तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बस जुकाम इनको हो गया है और गला एकदम बैठ गया है इनका। तो भोजन करने के बाद इनको दे देंगे। और आइए आप लोग भी क्या बोलते हैं, हम लोग तो गरम कल्ला और बहुत कुछ बोला जाता है, बंद गोभी भी बोला जाता है, उसी की सब्जी और चावल बनाए। आइए आप लोग भी खा लीजिए और भी हम भी खा लेते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़ोरों से भूख लगी है, ठीक है। भोजन करने के बाद, भोजन किए हुए हम लोगों को आधा घंटा से ऊपर हो चुका है, तो अब मम्मी को भी काढ़ा दे देते हैं। और अब उनको देने के बाद अब वो सीधे शाम में ही भोजन करेंगे, शाम में फिर दोबारा से उनको दे देंगे, तो एकदम से ठीक हो जाएगा 3 से 4 बार देने के बाद। और हम भी थोड़ा से पी लेंगे, क्योंकि उन लोगों के बाद ना नंबर हमारा ही आने वाला है। क्योंकि अगर घर में एक व्यक्ति को जुकाम हो और जुकाम खांसी हो गया ना, तो समझ ली धीरे धीरे जितने भी घर के सारे लोग हैं सबको धीरे धीरे होने लगता है। एक व्यक्ति को हो गया तो सबको धीरे धीरे होने लगेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यह वीडियो शाम का है और शाम में मम्मी गई थी सहजन की पत्ती लाने के लिए। और वीडियो हमने पुनीत को कहा था कि जब मेरी मम्मी जाएंगी सहजन की पत्ती लाने तब तुम वीडियो शूट कर लेना, तो उसने बोला ठीक है। लेकिन वीडियो अच्छे से इसने शूट नहीं किया, क्योंकि सहजन के पेड़ को ही अच्छे से उसने नहीं दिखाया। तो अगर आप सभी को समझ में ना आए तो आप लोग हमें दोबारा कमेंट करिएगा, अगली वीडियो में हम अच्छे से इसका पेड़ दिखा देंगे, बाकी थंबनेल पे हम लगा देंगे, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। और आप सभी को हम बता देते हैं कि इसमें अभी सीजन अभी नहीं हुआ है, जब इसका सीजन आता है ना तो इसमें सब्जी भी लगती है, यानी कि सब्जी भी फरता है, लंबे लंबे जैसा होता है, यानी 1 उंगली जैसा मोटा रहता है और बहुत ही ज्यादा लंबा लंबा होता है, उसका सब्जी भी बनता है। और इस पत्ती का भी सब्जी बनता है, लेकिन सबसे ज्यादा उसी का सब्जी बनता है। तो यहाँ से देखिए मम्मी ले ली है, तो शाम में फिर उनको काढ़ा बनाकर दिया जाएगा और हम भी पियेंगे। थंबनेल पे फोटो हम लगा देंगे, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। और ना समझ में आए तो दोबारा से हमें कमेंट करिएगा, हम खुद जाकर वीडियो शूट करेंगे और आप सभी को
को अच्छे से दिखा देंगे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर करते हैं समाप्त। अगर आप सभी को वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज अपनी छोटी बहन के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ में घंटी को प्रेस जरूर करिएगा ताकि जो भी वीडियो डालें सबसे पहले आप तक हमारी वीडियो पहुंचे। अब वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को टाटा बाय बाय।